अरे यार जब से होली खत्म हुई है ऐसा लगता है कि मजा ही खत्म हो गया। चलो कोई बात नहीं, हवा खा लेता हूँ पंखे का और ये आइसक्रीम भी खा लेता हूँ। अरे ये तो पानी में गिर गया, ये तो पूरा गंदा हो गया। चलो कोई बात नहीं, इसको पॉलीथीन में डाल के इधर रख देता हूँ। अरे दोस्त सुरेश बहुत गर्मी बढ़ गई, जल्दी से पेप्सी दे। रुक अभी लाया रामू। अरे वाह यहाँ पे तो आइसक्रीम रखा हुआ है, एक काम करता हूँ जल्दी से खा लेता हूँ सूरज देखने से पहले। अरे सुरेश ये आइसक्रीम क्यों खा रहा है तू? क्या हुआ भाई? आइसक्रीम ही तो खा रहा हूँ, यहाँ पे पड़ा हुआ था इसलिए खा लिया मैंने। चल ठीक है ये ले अपनी पेप्सी और जल्दी से पैसे दे। नहीं मैं ऐसे नहीं दूंगा जब तक ये लोग इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तब तक। प्लीज दोस्तों जल्दी से वीडियो लाइक कर दो ना।